एक ऐसी मूवी माम्पा स्टूडियो को कमर्शियली बहुत ज़्यादा सक्सेस मिली थी और एक ऐसी मूवी जिसने बॉक्स ऑफिस में ज़्यादा कलेक्शन भी किया था। नाम है चेनसो मैन डेज़ियर। मेरे को जितना पता है कि दिसंबर 2025 के स्टार्टिंग तक इसने 170 मिलियन ग्रॉस कलेक्शन कर दिया था और इतना ही नहीं, ये बन चुकी है 16 हाईएस्ट एनिमे ग्रोसिंग मूवी। और जापान में इसने 8.3 बिलियन येन की कमाई की थी। शिन गॉडजिला मूवी को तो पीछे कर दिया था और इतना ही नहीं, इसने नॉर्थ अमेरिका में 45 बिलियन प्लस डॉलर कमाई की थी। कमाल कर दिया। तब तो हम लोग मिलते हैं नई वीडियो के साथ। बाय।